ऑलरेडी इसका फ्यूल पंप चेंज करके देख ली है बस। दोस्तों ये गाड़ी है हमारे पास डॉज रैम। इसके अंदर मसला है, गाड़ी क्रैंक करती है लेकिन स्टार्ट नहीं होती। आप देख रहे हैं क्रैंक कर रही है लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो गाड़ी के अंदर एज यूजुअल कोई कोड नहीं है। ये हमने चेकिंग के लिए बाहर से फ्यूल पंप का पाइप उतारा था तो उस वजह से सेंसर उतरा हुआ है। बाकी गाड़ी के अंदर कोई कोड नहीं है। तो अभी चेक करते हैं फिर। बस गाड़ी के अंदर पेट्रोल नहीं आ रहा और कस्टमर ने ऑलरेडी इसका फ्यूल पंप चेंज करके देख ली है, फिर भी गाड़ी के अंदर पेट्रोल नहीं आ रहा। इसने चेक किया, इसके अंदर करंट नहीं आ रहा क्योंकि कस्टमर ने ऑलरेडी इसका फ्यूल पंप चेंज किया हुआ है। तो इसको डायग्नोस करने के बाद पता चला इसका फ्यूज बॉक्स ख़राब है, ये वाला। तो अब इसका फ्यूज बॉक्स चेंज करते हैं, फिर देखते हैं इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं। चेक करते हैं, गाड़ी फ्यूज बॉक्स से चेंज कर दी है। बिस्मिल्लाह, माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो दुआ में याद रखिएगा। या अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।